8 किलो की वॉशिंग मशीन, माइनर टचिंग, न्यू मॉडल, 5 स्टार रेटिंग, इनबिल्ट हीटर, ये सारे इसके फंक्शन है। अमेजिंग इलेक्ट्रॉनिक्स में मिल जाएगा आपको सिर्फ 17,000 रुपये में। ऑनलाइन प्राइस चेक कर सकते हो, 22,000 के अराउंड है, सीधा 5,000 का डिस्काउंट। माइनर टचिंग, ये मॉडल नंबर आप गूगल कर लेना प्राइसिंग के लिए। लिमिटेड स्टॉक।